ये कस ट्रक पेवान यम टेंट पे टेंट पे कमरस पे नबर कूत अब कथा यह सिचुएशन मज इन जान गोमुत यह क्या सिचुएशन या बच्चे सुबह कह बजे आमुत सो गाइस अस्सलाम वालेकुम तो सारे खैर मकदम बेकिस सैनिस व्लॉगस मज तो आज कैंपिंग करने द्रामत तो वनकस दारा थीर साइड तो सोन टेंट लोग शफकत भाई सत प्रो कैंपर एक शफकत भाई वनो तो थोड़ा यम जाय मुतलिक दारा थीर वन थोड़ा वाइल्ड लाइफ प्रोन एरिया बेस जाय श्रीनगरस वारिया नज़दीक जस्ट 10 किलोमीटर्स अवे एंड सारे खुद असल चीज यह आब इस कुछ जाए मिले यूता नज़दीक श्रीनगरस मज तो वह लागो वे टू महादेव पीक श्रीनगरस मज वे टू महादेव पीक श्रीनगरस मज अम पे वाता लिदवास तम पे गसान क्या वन महादेव पीक तो सह श्रीनगर हाइस्ट पीक शफकत भाई वो तुम सोरे क्या सो ट्रेल से यपर ग सोद तो बह लाग वह जल्दी जल्दी टेंट करो शफकत भाई थोड़ा मदद अत मारी में एक मिनटस अस लोग वह दोम टेंट तो मौसम हेतुन खराब गसन बड़ दिलचस्प गसन वोल यह व्लॉग क्या पे रात क्या ग रूद पे या त्रट पेन क्या ग मगर यह एक्सपीरियंस रोज सारे यादगार अस तो तह रूद तो लागुन वह पाई दोस्त तम कत तमो त्रो शरीफ क्या करो शराफत त्रिक बुत कन वो टेंट दिव तो वो वो तम वातन वो क्या रोज ब्रोठस हिसाब किताब मौसम बहुत ही खराब हो रहा है अब हो चुका है होएगा क्या अब शफकत मियाँ जल्दी जल्दी टेंट लगाने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि हमारे पास ज़्यादा वक्त नहीं है कुछ ही क्षणों में यहाँ अंधाधुंध बारिश होने वाली है और ऊपर से हमारे पास कुछ केयर भी नहीं है अच्छा सा जो हमने उठाया है श्रीनगर वापस जाना पड़ेगा एंड ऑलमोस्ट डन बारिश तेज हो रही है यहाँ पे और अभी ज़्यादा टाइम भी नहीं हुआ यह अंधेरा इसलिए लग रहा है अभी सिर्फ शाम के 5 बजे है तो अभी यह हाल हो रहा है यहाँ पे ऐसा लग रहा है रात के 7 बजे है तो दिस इज़ माउंटेन्स फॉर यू गाइज और इसी का मज़ा है यही एक्सपीरियंस है जो हम लोग इसी एक्सपीरियंस के लिए हम लोग यहाँ पे आते हैं वो कहते हैं तुम लोग कैंपिंग क्यों करते हो इतनी मुसीबत क्यों झेलते हो तुम जो पागल होते हैं मतलब घर का आराम जिनको पसंद नहीं होता है और सब कुछ छोड़ छाड़ के ये अजाब सहने के लिए हम लोग आते हैं इस अजाब से हमें स्ट्रेस दूर होता है नजर ये कस ट्रक पेवान इसमें कुल मगर जबरदस्त मौसम को जबरदस्त मे बसान मकल जल्दी ज्यादा कल रोज इंशाल्लाह खबर क्या चुका ना वो वीडियो बना शोर से तुम बोजान अत गो मज ना वन अचान नल खान ना अचान जरूरत मैटी नल खान
खानो के से आतो से खानो नाच चालू क्या फुट अल्लाह ये कितने फुट हवा से क्या से ये होट तो बंद अच्छा फुटना क्या है अच्छे थे क्या बंद व्लॉग क्या बनो मैं आज से काचे फंसे टेंट हमारा टूट गया बस ऐसा हुआ टेंटस मजा आज खतरनाक It's getting really ugly here. हाँ क्या क्या नारस करो है जानवर में वसन चलिए टेंट घूम चाहिए था कहीं वो स्टैंड यार क्यों कैमरा Yeah, you might turn जाओ मैं चाहते हो टेंट पे कैमरा स्टैंड यार नेबर को तो अब कहता ये सिचुएशन में सच यमन जान गोम ये क्या सिचुएशन है जल्दी या बच्चे सुबह काय बजे आमुत काम निकल सचन लगे आज प्रैक्टिस निकरे मज तुरा हाथ खसन Oh man. या एकस मस लगे अजाब वना क्या बेग कथ कर एकस मस का पछो रात So guys अभी इतना बड़ा तूफान आ रहा है हमारे पास अभी भी टेंट नहीं लगाया है अनीस मेरे दोस्त आ गए हैं निकम में सबसे लेट as usual शफकत is there the hard worker and sorry तो गाइस ठंड बहुत हो रही है आज एंड तो जो सूखी लकड़ी होती है वो अभी शफकत भाई काट रहे हैं ताकि जल्दी आग पकड़े एंड लकीली वी गॉट दिस मोंड कशर पे मोंड वन क्योंकि नबरम सतह खुशक यह दजान जल्दी ये होती है स्पेनिश नाइफ जंगल में बहुत काम आती है एंड काफी तेज भी होती है बहुत ही मजा आया बड़ी जबरदस्त नाइट थी अब हम उठे हैं चाय वाय पी रहे हैं स्ट्रीम के किनारे अगर रोहित है अगर अनीस देर ये क्या है हाथ में चाय का सामान and we are done with our camping स्टव गाड़ी पूरी भरी पड़ी है एंड दिस इज वेयर वी वेयर आज कुछ खास बना नहीं पाए क्योंकि कल मौसम बहुत ख़राब हो गया था एंड जैसा कि आपने देखा स्टार्टिंग में व्लॉग के मुझे ये भी नहीं पता था कि मैं पूरा व्लॉग बना पाऊँगा एक टाइम रात का ऐसा आ गया मैंने कहा छोड़ो यार व्लॉग नहीं बनाना क्या फ़ायदा व्लॉग बना के क्योंकि ऐसी हालत हो रही थी फिर रात को थोड़ा सा ठीक हो गया and now we are going
तो जस्ट अ बेसिक वीडियो विच आई वांटेड टू शेयर विद यू गाइस। और अभी अब हम लोग अब घर निकल रहे हैं एंड आज फ्राइडे है तो नमाज के लिए भी देर हो रही है। तो सी यू इन अनदर व्लॉग। सो दीज आर द व्लॉग्स विच मोस्टली आई एम डूइंग विद माई फ़ोन। बेसिक जो हम लोग करते हैं एक्टिविटीज़ वो आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। और ये शफकत भाई आ गए एंड इट वॉज अ फन एक्सपीरियंस। So take care, bye bye, Allah Hafiz, see you some another day.